चलें कि एक बहुत एग्रेसिव और बिग डिज़ाइन के साथ सुपर एशिया का एयर कूलर अवेलेबल हो चुका है। इसमें आपको बताते चलेंगे इसमें जो सबसे इसका की फीचर वो ये है कि इसके अंदर हमारे पास 6 किस्म के आइस पैक्स जो हैं वो दिए जाते हैं, जो आपको एक्स्ट्रा कूलिंग कैपेसिटी प्रोवाइड करते हैं। इसमें आपको बताते चलें कि इसके अंदर जो हमारे पास पैड इस्तेमाल हुआ है वो हनीकॉम ऑफिशियल हनीकॉम पैड है, और इसमें हनीकॉम पैड जो है वो 3 साइड हनीकॉम पैड है। जिस तरह भी आप इसको देख सकते हैं कि बिग डिज़ाइन के साथ 60 लीटर्स की टैंकी के साथ जो है ऑफिशियल जो है वो अवेलेबल है। तो इसकी शॉप है, और इसके अंदर ये भी बताते चलें कि इसके अंदर 5 ब्लेड्स फैन स्पीड है जो यूपीएस अनेबल्ड है, मतलब आप इसको यूपीएस और सोलर के ऊपर भी चलाना चाहें तो आप चला सकते कीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।